عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الرجال قوامون على النساء وقال الله تبارك وتعالى يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين قال رسول الله صلى الله عليه وسلم النكاح من سنتي. ناظرین و سامعین ہم آپ کا استقبال کرتے ہیں 99 ٹی وی چینل میں. آج کا عنوان ہے جہیز سماج کا ایک ناسور. ناظرین و سامعین ہم اور آپ جانتے ہیں کہ چند دن قبل قوم کی ایک بیٹی ہماری ایک بہن عائشہ نام کی لڑکی نے گجرات احمد آباد کی اس جہیز کے ظلم اور زیادتی کا شکار ہوتے ہوئے اس نے اپنا ایک ویڈیو پیغام نشر کرنے کے بعد اپنے آپ کو ندی کے حوالے کی اور خودکشی کر بیٹھی اور اسی کے فوراً بعد ایک اور ویڈیو کلپ ہمیں دیکھنے کو ملی جو مہاراشٹرا اورنگ آباد کی لڑکی ہے اس نے بھی اپنا ایک ویڈیو پیغام نشر کیا اور وہ بھی خودکشی کر بیٹھی. نہ جانے سماج کے اندر روزانہ اس طرح کی ہزاروں عائشہ اور ہزاروں بیٹیاں جو ہے سوسائڈ کر رہی ہیں، خودکشی کر رہی ہیں، یا پھر بسا اوقات سوؤں کی تعداد میں ایسے واقعات دیکھنے پڑھنے اور سننے کو ملتے ہیں کہ اس کے سسرال والے اسے پھانسی کے پھندے پر چڑھا دیتے ہیں، کسی پر پیٹرول ڈال کر جلا دیتے ہیں، کسی کا گلا گھونٹ کر مار دیتے ہیں، اور کسی کو جو ہے جسمانی تشدد کا شکار کر کے اسے جیتے جی مار دے رہے ہیں. جہیز جو ہے سماج کا ایک ناسور بنتا ہوا جا رہا ہے. جہیز در حقیقت جو اسلام سے اس کا دور دور تک بھی تعلق نہیں ہے. قرآن کریم کا اگر ہم مطالعہ کرتے ہیں تو جہیز کا لفظ جہاں استعمال ہوا ہے وہ شادی بیاہ کے موقع پر لڑکی کو دیا جانے والا ساز و سامان اس معنی میں کہیں بھی استعمال نہیں ہوا. سورہ یوسف میں ایک مرتبہ جہیز کا لفظ استعمال ہوا ہے لیکن اس معنی میں نہیں. احادیث رسول علیہ السلام کے مطالعے کے اندر بھی جہیز کا لفظ اس معنی میں استعمال ہوتا ہوا نظر نہیں آیا. ایک تو جہیز کا لفظ احادیث کے اندر جہاں استعمال ہوا ہے وہ جہاد کے موقع پر جہاد کے ساز و سامان کے لیے استعمال ہوا ہے، اور دوسرا دو مرتبہ دو احادیث کے اندر یہ لفظ ملتا ہے. نبی علیہ السلام کی ازواج مطہرات کے تعلق سے، ام المؤمنین حضرت ام سلیم رضی اللہ تعالی عنہ کے تعلق سے، اور دیگر ایک اور ام المؤمنین کے تعلق سے حضرت صفیہ رضی اللہ تعالی عنہ ذکر کرتی ہیں کہ میں نے ام سلیم رضی اللہ تعالی عنہ کو یعنی دلہن بنایا اور دلہن بنا کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پیش کیا. اس لیے یہ لفظ دلہن کی تیاری کے لیے، دلہن کے لباس کے لیے، اور شب زفاف میں روانہ دلہے کے پاس روانہ کرنے کے لیے یہ لفظ استعمال ہوا ہے. لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ انسانی تاریخ کا اگر مطالعہ کرتے ہیں، خصوصیت کے ساتھ ہندوستان کے سماجی مطالعہ اگر ہم کرتے ہیں، تو یہ لفظ جو ہے جہاں جہیز عربی لفظ ہے وہیں پر یہاں کے ہندی کا جو لفظ ہے دان کے نام پر جو لفظ استعمال ہوتا ہے، یعنی ہندوستان کے اندر ہندوانہ رسم و رواج کے اندر یہ بات طے تھی اور یہ بات آج بھی چل رہی ہے کہ لڑکی کے شادی کے موقع پر والدین کی جانب سے اسے ساز و سامان دیا جاتا ہے، اس کو دان کہا جاتا ہے. وہی رسم ہمارے درمیان چلتی چلتی جہیز کی شکل اختیار کر چکی ہے. ہندوؤں کے پاس لڑکی کے شادی بیاہ کے موقع پر اسے جہیز یا مال و دولت یا ساز و سامان اس لیے دیا جاتا ہے کیونکہ ہندوؤں کے پاس جو ہے ان کے پاس لڑکی کے لیے وراثت نام کی کوئی چیز نہیں ہے. وراثت یعنی ترکے کے نام کی کوئی چیز نہیں ہے، اسی لیے جو کچھ دینا ہے والدین شادی کے موقع پر دے دیتے ہیں. لیکن سبحان اللہ اسلام نے خواتین کو بہت سارے جو حقوق عطا کیے ہیں انہی میں سے ایک حق جو ہے حق وراثت بھی دیا ہے.
हक विरासत भी दिया है, तो हक विरासत जो है ये लड़की का हक है। रफ्ता रफ्ता मुस्लिम समाज ने हिंदुओं के रस्म रिवाज को अपनाते हुए इस्लामी अहकाम को पसे पुट डाल दिया और अहकाम इलाही के ऊपर अमल पैरा होने के बजाय इन रस्म रिवाज की जंजीरों में जकड़ता हुआ मुस्लिम समाज नजर आता है। अल्लाह तबारक व तआला ने उसी सूरह निसा के अंदर, जिस सूरह निसा के अंदर मर्दों का मुकाम जिक्र किया, खवातीन के मुकाबले में मर्द को जो है फौकियत अता की, और फौकियत अता करने के जो असबाब और जो बुनियादी सबब अल्लाह तबारक व तआला ने बताया, जैसा कि अभी मैंने आपके सामने सूरह निसा आयत नंबर 34 की तिलावत की। अल्लाह ने कहा अर्रिजालु क़वामून अला निसा बिमा फज़लल्लाहु बादहुम अला बाद वबिमा अन्फ़क़ु मिन अम्वालिहिम, कि अल्लाह तबारक व तआला ने औरतों पर मर्द को फौकियत दी, औरतों पर मर्द को कवाम बनाया, औरतों पर मर्द को हाकिम बनाया, औरतों पर मर्द को फजीलत दी, इसलिए कि उसका काम यह है कि अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म के मुताबिक नफकात और खवातीन की तमाम तमाम तर जिम्मेदारियां मर्द पर आयद कर दी गई हैं। इमाम इब्ने कसीर रहमतुल्लाह अलैह ने इस आयत करीमा की तफसीर के अंदर बयान फरमाते हुए बहुत सारी चीजों का जिक्र आपने फरमाया, उनमें से एक बात का जिक्र यह है। इमाम इब्ने कसीर रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं मिनल मुहूर वन्नफकात वत्तकल्लुफात अल्लती औजबहल्लाहु अलैहिम लहुन्ना, के महर देना यह मर्द की जिम्मेदारी है, औरत के नान और नफ़े का इंतजाम करना यह मर्द की जिम्मेदारी है, औरत के रहन सहन का इंतजाम करना यह मर्द की जिम्मेदारी है, औरत के कपड़े का इंतजाम करना यह मर्द की जिम्मेदारी है, औरत के खाने पीने का इंतजाम करना यह मर्द की जिम्मेदारी है। अलावा अजीम इसके अलावा जितनी चीज़ें अल्लाह ने मर्द पर वाजिब की हैं औरतों के ताल्लुक से, उन तमाम वाजिबात की अदायगी की जिम्मेदारी मर्द पर है, और इसी बिना पर उसे फजीलत दी गई अर्रिजालु क़वामून अला निसा के तहत। मगर हम देख रहे हैं कि समाज के अंदर जहस के नाम पर मर्द जो है अपनी फौकियत को गवा बैठा है, मर्द जो है अपनी हाकिमियत को ख़त्म कर दिया है, मर्द की जो जिम्मेदारियां थी वो तमाम की तमाम जिम्मेदारियां अब औरत पर गोया उसने आयद कर दिया है, और शादी ब्याह के मौके पर जो है जहस के नाम पर, खुशी के नाम पर और तमाम चीज़ें जो है मांग रहा है, कोई खुलकर मांग रहा है और कोई दबे अंदाज में मांग रहा है। अलबत्ता मांगने के नए नए अंदाज आ चुके हैं, नए नए टाइटल्स दिए गए हैं, और इन टाइटल्स के जरिए जो है रिश्ते जोड़ने की कोशिश कर रहे हैं। आप जरा गौर कीजिए कि जो रिश्ते मालो दौलत की बुनियाद पर जोड़े गए हो, जो रिश्ते जहेज के नाम पर जोड़े गए हो, जो रिश्ते जोड़े के नाम पर जोड़े गए हो, जो रिश्ते जो है फर्नीचर के नाम पर जोड़े गए हो, वो रिश्ते नहीं निपते हैं, वो रिश्तों के अंदर रुकावट पैदा हो जाती है, और इंसान के अंदर जो है लालच पैदा हो जाती है, तमा पैदा हो जाती है, हर्ज पैदा हो जाती है, न जाने ये जहेज जो है समाज का एक नासूर बनता हुआ जा रहा है, अखलाकी एतबार से, अकीदे के एतबार से, माली एतबार से, हर तरीके से गोया नुकसान ही नुकसान इसके अंदर पाया जाता है। अखलाकी एतबार से हम देखते हैं कि जिस खानदान के अंदर रिश्ता होता है उस खानदान के अंदर जो है दीनदारी को नहीं देखा जाता है, उस खानदान की सीरत को नहीं देखा जाता है, बल्कि सिर्फ और सिर्फ देखने वाले रिश्ते के दरमियान सिर्फ माल और दौलत की निगाहों से देखा जाता है। सब कुछ मांगा जाता है आज के इस दौर में। एक लड़की की शादी के लिए जब माँ बाप रिश्ता तय करते हैं उस दिन से लेकर गोया शादी तक जितनी चीज़ें हो सकती हैं उन तमाम का इंतज़ाम करना पड़ता है, कपड़े का इंतज़ाम करना पड़ता है, घर के फर्नीचर का इंतज़ाम करना पड़ता है, और न जाने गाड़ी का इंतज़ाम, खाने का इंतज़ाम, हर किस्म के इंतज़ाम एक माँ बाप को करना पड़ता है अपनी बच्ची के ताल्लुक से, अपनी लड़की के ताल्लुक से। हाज़रीन व सामईन थोड़ा सा गौर कीजिए कि एक माँ बाप के लिए एक लड़की गोया आज के इस दौर में बोझ बन रही है। ज़माने जाहिलियत में लड़की को जिंदा दरगोर इसलिए कर देते थे वालिदैन कि वो गिरत समझते थे, आ समझते थे, और आज के इस दौर में लड़की अगर किसी के घर में पैदा हो जाती है तो गोया उसी दिन से उनके सर पर बोझ बन जाती है, और न जाने इस जहज की वजह से अगर कोई माँ बाप कर भी दे देते हैं और जहज दे भी दे देते हैं तब भी आराम की नींद ना वालिदैन सो सकते हैं और ना वो लड़के आराम से अपने शोहर के घर में और अपने ससुराल के खानदान में आराम से रह सकते हैं। क्यों? इसलिए कि हर लम्हा
हर सेकंड, हर गुजरे हुए दिन जो है उसके ताल्लुक से और भी ताने कसे जाते हैं, और भी मांग और भी डिमांड्स बढ़ते चले जाते हैं कि हमें और चाहिए और चाहिए और चाहिए। जितना देते हैं उसके बाद भी मांगा जाता है और ये मांग खत्म नहीं होती है, यहां तक कि कोई आयशा खुदकुशी कर लेती है, कोई फातिमा सुसाइड कर लेती है, और किसी की बहू को जो है जिंदा जला दिया जाता है, किसी की बेटी को जो है जहर पिला दिया जाता है, और किसी की बेटी को जो है किडनैप किया जाता है। ये तमाम वाकयात रोजाना हमें देखने को मिल रहे हैं। नाज़रीन व सामईन, इतना ही नहीं बल्कि इस जहज की वजह से अकीदे का भी बिगाड़ पैदा हो रहा है, और उस रज़ाक के ऊपर उतना ईमान नहीं हो रहा है जितना ईमान रज़ाक जो रिस्क देने वाला मालिक है उस पर मजबूत होना चाहिए। बल्कि इस जहज के चक्कर में हम उस खानदान को तलाश करते हैं, उस घर को तलाश करते हैं जो गोया हमारे बच्चे की पूरी जिंदगी जो है वो साथ दे सके, हमारे लड़के का वो साथ दे सके, हमारे लड़के का बैकग्राउंड मजबूत कर सके। इस बहाने रज़ाक पर ईमान के बजाय ईमान कमजोर होता चला जा रहा है। और दूसरी चीज अखलाक के एतबार से जो है गोया मादा परस्ती और खुदगर्जी पैदा हो रही है। हम लड़की को नहीं देख रहे हैं, उसकी जिंदगी को नहीं, बल्कि सिर्फ उसकी दौलत पर हमारी निगाहें हैं, और उसकी दौलत किस तरह हड़पना चाहिए, उसकी दौलत पर किस तरह कब्जा करना चाहिए, कैसे उसे सताना चाहिए। नित नए तरीकों से ताने दे देकर उससे माल मंगाया जाता है, और वो मजबूरन अपने वालिदैन के पास जाती है, और जब तक ला सकती है, और जब लाने की हिम्मत टूट जाती है और उसके लिए लाने का कोई रास्ता नजर नहीं आता है, या तो उसके मां बाप खुदकुशी कर लेते हैं या फिर वो लड़की खुदकुशी करने पर मजबूर हो जाती है। न जाने इस जहेज की वजह से हजारों नहीं लाखों की तादाद में गरीब मां बाप जो है कोई सूद के अंदर डूबा हुआ है, कोई कर्ज के बोझ तले डूबा हुआ है। कोई माँ बाप अपनी बेटी की शादी के लिए अपना घर बेच देते हैं, कोई माँ बाप अपनी बेटी की शादी के लिए अपनी जायदाद बेच देते हैं। नाज़रीन व सामईन, बात यहीं पर ख़त्म नहीं होती, बहुत तवील गुफ्तगू है। हम इस पहली किस्त के अंदर आपसे ये बताना चाहते हैं कि इस जहेज के जरिए बहुत सारे अखलाकी खराबियाँ हैं, उनमें से आपके सामने अब तक इन खराबियों का जिक्र आपके सामने किया गया है। सवाल ये पैदा होता है, क्या इन खराबियों के जरिए मुस्लिम समाज एक साले माशरा तश्कील दे सकता है? के सवाल ये पैदा होता है कि इस जहेज के जरिए और कितनी आयशा खुदकुशी करेंगी? सवाल ये पैदा होता है, क्या इस समाज के इस बुराई को खत्म करने में आप हमारा साथ देंगे या नहीं देंगे? हम चाहते यही हैं कि हर घर के अंदर हमारा अपना जो चैनल टीवी 99 टीवी चैनल है, इस चैनल के जरिए समाज की इस्लाह और जहेज के रस्म व रिवाज के खात्मे के लिए हम कदम आगे बढ़ रहे हैं। आइए आप भी हमसे जुड़ें और हमारे जरिए इस समाज की बुराई को खत्म करने के लिए आप हमारे चैनल पर आए, और जहेज जैसी बुरी लानत से बचने और बचाने में आप हमारा साथ दें, हम आपका साथ देंगे। आप इंतजार करते रहे, थोड़े से वक्फे के बाद हम दूसरी किस्त लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हो रहे हैं। अल्लाह से दुआ है अल्लाह ताला हम सबको जो है जहेज की लानत से बचने और बचाने और एक साले माशरे को तश्कील देने की अल्लाह हमें तौफीक दे। वस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु।